रिसेंटली 9 मार्च 2022 की शाम 6:43 पर एक चौंका देने वाली घटना सामने आई। पाकिस्तान के रडार ने अपने एयरबेस के पास एक हाई स्पीड उड़ने वाले अनजान ऑब्जेक्ट को ट्रैक किया। इससे पहले कि पाकिस्तान कोई एक्शन ले पाता, ये ऑब्जेक्ट तेजी से पाकिस्तान में एंटर कर गया। इन्वेस्टिगेशन से ये कंफर्म हुआ कि ये भारत का ब्रह्मोस मिसाइल था, जो एक मिस फायर की वजह से पाकिस्तान में चला गया था। ये हरियाणा के अंबाला से मिस फायर होकर 3 मिनट 44 सेकंड तक पाकिस्तान के ऊपर उड़ता रहा और 124 किलोमीटर अंदर मियां चन्नू इलाके में जाकर इंपैक्ट किया, जो पाकिस्तान के पंजाब में सिचुएटेड है। इस इंसिडेंट से कोई कैजुअलिटीज रिपोर्ट नहीं की गई, लेकिन ये इंसिडेंट ये दिखाता है कि ब्रह्मोस कितना खतरनाक मिसाइल है। आपको क्या लगता है, ये जानबूझकर किया गया था या सच में मिस फायर का रिजल्ट था?